So many pieces all back together now. What's your vision? अनप्रेसिडेंटेड रेंज इस तरह का कभी नहीं देखे हैं, कम से कम जब से पटना में तब से नहीं देखे हैं कि इस तरह का बारिश यहाँ पे हुआ। हम लोग के रिसेप्शन में भी पानी घुस गया है। एसडीआरएफ का टीम घूम रहा है, ये पहली बार हम देख रहे हैं हम लोग के रोड में। पूरे पटना में बारिश हुआ, इस तरह का बारिश